यह गाय बहुत मेहनती है। दिन भर खेत में फरसा लेकर खनकी रहती है और गन्ना बोती है और उसमें पानी डालती है। कुछ दिनों बाद गन्ना बड़ा होता चला जाता है, लेकिन एक दिन कुछ बंदर उसके खेत में आ जाते हैं और उसके गन्ने को तोड़कर खाने लगते हैं और बर्बाद करने लगते हैं। तभी गाय वहां पर आ जाती है और बंदरों को देखती है और दौड़कर जाती है, पुलिस को फोन करती है। पुलिस आती है, गाय पुलिस को रोककर सारी बात बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेते हैं और बंदरों को पकड़कर हथकड़ी पहनाकर जेल में ले जाते हैं। ये क्या, आपने इस गाय के लिए एक लाइक नहीं किया?